Good morning, students. Today we are going to start with a new chapter, that is chapter number 4, ledger. Okay, now as I told you, when the transaction is there, the first entry of the transaction is done in the journal, okay, and their respective subsidiary too. So once the recording of the transaction is done, it is posted to the second book, that is the ledger. Okay, ledger ye second book hai. So we'll see how to prepare ledger accounts. Okay, हर एक account का हम लोगों को ledger बनाना रहता है. Okay, so in this chapter you will be learning what is the meaning, definition and importance of ledger, specimen of ledger, posting of entries from journal subsidiary books to ledger, balancing of ledger account, preparation of trial balance. Okay, these are the four things you will be doing. So here हम लोगों ने ledger क्या है वो देख लिया. So हम लोग अभी start करेंगे. What are the things we are going to learn that we have seen already. So first thing, let's see what is the ledger. Now हमारे journal में date wise, that is in chronological order, what we do, we record all the transactions. Okay, so here the main entry, the first entry of the transaction is done in the journal book. Okay, so after this journal, okay, we have to post it to the ledger. So let's see which are the books of accounts. There are two books of account, that is journal jo hai aur subsidiary books, that is the book of original entry or prime entry or primary entry. The second book is the ledger. Okay, ledger, it is a book of final and secondary entry. Once the ledger is done, ledger में जब entry post करते हैं हम लोग, उसके बाद हम लोग accounts prepare करते हैं. Okay, so ledger is what? It is a principal book of account, because here all the entries are done in the final terms. Okay, it is a book of final entry. It will record all the details in the account. Okay, जैसे कि जो जो details हैं वो हम लोग record करेंगे. Now this ledger word जो है, it has come from the Latin word ledger. Okay, ledger, which means to contain. Okay, मतलब here there are some information that is contained. Ledger is what? It is a collection of accounts. So it contains the name, मतलब जो जिसका जिसका नाम है, that everything will be mentioned in that ledger. Okay, there are some definitions which are given. A ledger account may be defined as a summary statement of all the transactions relating to a person, assets, expenses or incomes which have taken place during a given period of time and shown their net effect. Okay, this is given by S.P. Jain, K.L. Narang in Advanced Accountancy. Okay, so another definition which is given by Oxford Dictionary, they say main record of all the accounts of the business. Traditionally a ledger was a large book with separate pages for each account. In modern system, ledger consists of separate cards or computer record. पहले कैसा था कि एक बड़ा book था जिसमें हर एक का एक एक account रहता था, मतलब on one page there will be one person's account. और एक चीज़ जो भी account से हम लोगों ने journal entry pass करते समय देखे ना, बहुत सारे account जैसे कि capital account, cash account, then printing and stationery account, rent account, state bank of India account, suppliers के account, purchasers के account, तो ये सारे हम लोगों ने देखे. तो इनके सबके लिए एक एक account रहता था, लेकिन now during modern time it is a just recorded, the data is saved in the computer. Okay, that is the software. This definition was according to Oxford Dictionary. According to E.L. Koller, a dictionary of accountants, they say ledger containing account in which all the transactions of the business enterprise or other accounting units are classified either in detail or in summary form. Okay, so here the ledger is very important because it is a summarized record of all the transaction in form of asset account, liability account, expense account and income account.
Next, the ultimate object of bookkeeping is to ascertain with at least trouble, okay, मतलब what is the amount owed to the suppliers, what is the amount receivable from the customers, so on. So it will give the balance of all the account. यहाँ पर हम लोगों को सबके balance मिल जाएंगे. मतलब after the process of posting, all the amount of debtors account, creditors account will get it in the ready results, okay, मतलब हम लोगों को पता चलेगा कि हम लोगों को कितने पैसे आने हैं और कितने पैसे पे करने. ओके, नेक्स्ट इज इट इज़ नेसेसरी फॉर प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस. हम लोग अगर लेजर नहीं प्रिपेयर करेंगे तो हम लोगों को ट्रायल बैलेंस करना नहीं पॉसिबल होगा. फॉर दैट ट्रायल बैलेंस प्रिपरेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट इज द फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ द बिजनेस कैन बी ईजिली नोन विद द हेल्प ऑफ वेरियस टाइप्स ऑफ असेट्स अकाउंट एंड लाइबिलिटी अकाउंट, क्योंकि हम लोगों को ऑलरेडी बैलेंस मिल जाता है. सो फ्रॉम दैट बैलेंस वी आर एबल टू फाइंड आउट वॉट इज आर असेट्स एंड वॉट इज आर लाइबिलिटी. नेक्स्ट इज इट इज़ पॉसिबल टू प्रिपेयर वेरियस टाइप्स ऑफ इनकम स्टेटमेंट ऑन द बेसिस ऑफ बैलेंस शीट शोन बाय द डिफरेंट लेजर अकाउंट. जो जो लेजर अकाउंट है उसके बेसिस में हम लोग इनकम स्टेटमेंट भी प्रिपेयर कर सकते हैं, बिकॉज वी गेट द बैलेंस ईजिली. नेक्स्ट, लेजर कैन बी यूज एज अ कंट्रोल टूल एज इट शोज अकाउंट ऑफ वेरियस एक्सपेंसिस विद द बैलेंस. ओके, बिकॉज यहाँ पे वी कैन फाइंड आउट कि हमारे असेट्स हमारा पेमेंट कितना है. अगर हम लोगों ने पेमेंट ज़्यादा हो गए तो वी कैन कंट्रोल इट. ओके, अगर हमारा सेल्स कम है तो वी कैन फाइंड आउट व्हाट इज द रीज़न फॉर द सेल्स, बिकॉज द अमाउंट बैलेंसिंग अमाउंट कैन बी नोन विद द हेल्प ऑफ लेजर अकाउंट. नेक्स्ट, on the basis of the results shown in the ledger, it is useful for the management to forecast or to plan the future plans of action. Okay, so यहाँ पे ledger account के balance पे they can plan कि बाबा how the account should be, all the मतलब हमारे business के future क्या है. So all these details can be known with the help of ledger account. So let's see how the ledger is prepared. Now this is the format of ledger. Okay, so it is a T format. यहाँ पे इट विल बी देर विल बी टू साइड्स. ओके, टी फॉर्मेट मतलब यहाँ पे दो साइड्स रहते हैं. आई शो यू हाउ इट इज अ टी. सी, दिस इज वाई इट इज नोन एज टी. मतलब देर विल बी वन डेबिट साइड, देर विल बी वन क्रेडिट साइड. ओके, डेबिट साइड में क्या रहेगा, देर विल बी फर्स्ट यू हैव टू राइट इन द बुक्स ऑफ डैश नेम ऑफ द अकाउंट. हर एक का एक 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 अकाउंट रहेगा. जैसे कि फर्स्ट अगर स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश, कैश अकाउंट टू कैपिटल अकाउंट. सो कैश का एक अकाउंट होगा, कैपिटल का अलग अकाउंट. सो हर एक अकाउंट के लिए हमें अलग अलग लेजर बनाने हैं. ओके, सो इट विल बी इन टी फॉर्मेट. मोस्टली इन इंडिया और ऑल ओवर द वर्ल्ड टी फॉर्मेट लेजर इज यूज. ओके, सो इट विल बी डेट पर्टिकुलर्स, JF मतलब जर्नल फोलियो, जहाँ पे वो हम लोगों ने जर्नल एंट्री पास की है उसका नंबर यहाँ पे आएगा जर्नल फोलियो में. अमाउंट रुपीस, अगेन डेट पर्टिकुलर्स JF अमाउंट रुपीस क्रेडिट साइड. सो देर आर टू साइड, दैट्स व्हाई इट इज़ नोन एज द टी फॉर्मेट ऑफ लेजर अकाउंट. ओके, सो हियर दिस फॉर्मेट इज यूज, द अदर फॉर्मेट इज नॉट यूज, सो नो नीड टू यूज दैट. नाउ इन कंप्यूटर्स हाउ वी डू. ओके, हियर क्री इन टैली व्हाट वी विल डू, अकाउंट्स इन्फो. फर्स्ट हम लोग अकाउंट्स इन्फो में जाएंगे, उसके बाद हम लोग कहाँ जाएंगे, लेजर्स में जाएंगे. लेजर्स के बाद क्रिएट करेंगे और हमारा लेजर यहाँ पे आ जाएगा डेबिट एंड क्रेडिट साइड वाला. ओके, सो इट्स वेरी इजी टू सेव लेजर अकाउंट्स इन कंप्यूटर्स ऑल्सो. ओके, सो लेजर अकाउंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है. ओके, सो योर पोस्टिंग, हम लोग पोस्टिंग कैसे करेंगे. फर्स्ट थिंग व्हाट वी डू, वी टेक द ट्रांजेक्शन. जो ट्रांजेक्शन है उसका हम लोग क्या करेंगे, जर्नल एंट्री पास करेंगे. लेजर जर्नल एंट्री पास करने के बाद हम लोग हर एक लेजर प्रिपेयर करेंगे. सो लेट्स सी हाउ द एंट्रीज आर डन एंड हाउ द हम लोगों को एंट्री कैसे पास करनी है. लेट्स सी इलास्ट्रेशन टू. ओके, इट्स वेरी इजी टू अंडरस्टैंड. नाउ यहाँ पे एंट्री क्या है. ओके, जैन इट इज़ अ कंबाइंड एंट्री. ओके, मतलब टू और मोर अकाउंट्स आर इन्वॉल्व इन द जर्नल एंट्री. जनवरी 18, 2018,
पेड 3,000 एज रेंट एंड 5,000 एज सैलरी. तो हमारी नॉर्मल अभी पेड मतलब क्या है, दिस बिकेम द एक्सपेंसेस. सो डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस. सो रेंट अकाउंट डेबिट, सैलरी अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट बिकॉज कैश इज गोइंग आउट ऑफ द बिजनेस. सो क्रेडिट व्हाट गोज आउट ऑफ द बिजनेस. ओके, सो रेंट कितना है 3,000, सैलरी कितनी है 5,000, सो 5 + 3 = 8,000. सो कैश अकाउंट 8,000. नरेशन क्या है, बीइंग रेंट एंड सैलरी पेड और बीइंग पेमेंट ऑफ रेंट एंड सैलरी डन बाय कैश, व्हाटएवर. नाउ हियर देयर आर थ्री अकाउंट्स इन्वॉल्व. फर्स्ट वन इज रेंट अकाउंट, सेकेंड वन इज सैलरी अकाउंट, थर्ड वन इज कैश अकाउंट. तो हम लोग हमारा पहला एंट्री पास करते हैं, जर्नल करते हैं, लेजर करते हैं फ्रॉम द जर्नल एंट्री. ऑन द बेसिस ऑफ जर्नल एंट्री विल प्रिपेयर द लेजर. सो फर्स्ट लेजर इज रेंट अकाउंट, दैट इज डेबिट, क्रेडिट, डेट पर्टिकुलर्स JF अमाउंट रुपीज, डेट पर्टिकुलर्स JF अमाउंट रुपीज. ओके, तो यहाँ पे क्या है, रेंट अकाउंट टू कैश अकाउंट, डेट क्या है 2018 जैन 18, डायरेक्टली रेंट अकाउंट टू कैश अकाउंट 3,000 हो गया. ओके, सेकेंड एंट्री इज सैलरी अकाउंट, सैलरी को भी सेम, डेबिट, डेट पर्टिकुलर्स JF अमाउंट रुपीज, डेट पर्टिकुलर्स JF अमाउंट रुपीज, क्रेडिट. सो यहाँ पे क्या है, सैलरी अकाउंट टू कैश अकाउंट. सो सैलरी अकाउंट, सॉरी, सैलरी अकाउंट टू कैश अकाउंट डायरेक्टली 2018 जैन 18 5,000. ओके, ये हो गया. नेक्स्ट इज कैश अकाउंट. सो कैश अकाउंट के जब टाइम होगा तो हम लोग क्या करेंगे, सो कैश अकाउंट टू एक्सपेंसेस, सो क्रेडिट ऑल एक्सपेंसेस. तो यहाँ पे हम लोगों को क्रेडिट करना पड़ेगा क्योंकि इन जर्नल व्हाट वी हैव डन, वी हैव डेबिटेड. सो व्हेन इट कम्स टू कैश अकाउंट वी हैव टू क्रेडिट दोज एंट्रीज. तो हम लोग ये जो अकाउंट है क्या करेंगे, जैन 2018 जैन 18 बाय रेंट अकाउंट 3,000 बाय सैलरीज अकाउंट 5,000 हो गए. दिस इज हाउ वी प्रिपेयर द जर्नल. ओके, इट्स वेरी इजी टू प्रिपेयर द जर्नल. नेक्स्ट वन मोर ट्रांजेक्शन विल टेक, हाउ टू प्रिपेयर अ लेजर ओनली. ओके, नाउ सी हियर व्हाट इट इज गिवन, इंटरस्टेट परचेज ऑफ गुड्स फॉर 40,000 एंड GST एप्लीकेबल, अमाउंट पेड बाय चेक, द रेट ऑफ GST आर एज एप्लीकेबल, इनपुट CGST 2.5, इनपुट SGST 2.5, इनपुट IGST 5%. ओके, तो ये है हमारा, मतलब टोटल अमाउंट ऑफ GST कितना है, इनपुट GST 5% है. ओके, सो यर परचेज अकाउंट डेबिट 40,000, इनपुट SGST दैट इज 2.5% ऑन 40,000 1,000, इनपुट CGST 1,000 टू बैंक अकाउंट बिकॉज इट इज पेड बाय चेक, सो टू बैंक अकाउंट 42,000, बीइंग गुड्स परचेज एट परचेज एंड 2.5% GST CGST एंड SGST पेड. ओके, फर्स्ट वन हमारा क्या होगा, परचेज अकाउंट कितना है 40,000. सो परचेज अकाउंट डायरेक्टली टू बैंक अकाउंट 40,000. ओके, नेक्स्ट क्या है, GST दैट इज इनपुट SGST टू इनपुट SGST टू बैंक अकाउंट 1,000, इनपुट SGST टू बैंक अकाउंट 1,000. नेक्स्ट इज इनपुट CGST directly to bank account 1,000. Now when it comes to bank account, it will be all the account which we have debit, we have to credit when it comes to bank account. So bank account by purchase is 40,000, by input SGST 1,000, by input CGST 1,000. So this is how we prepare the अकाउंट. इट्स वेरी ईजी टू प्रिपेयर द अकाउंट, हम लोगों को बहुत ईजी है. नाउ विल टेक वन प्रॉब्लम. ओके, हम लोग एक प्रॉब्लम लेंगे और हम लोग देखेंगे कि कैसे लेजर्स क्रिएट करेंगे. सो इट वी विल सी इट इन द